नमस्कार दोस्तों, मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने आईफोन का साउंड 50% कैसे बढ़ा सकते हैं। और अभी हमें एक सेटिंग करनी है। बस उसके लिए हमें जाना है सेटिंग में, फिर नीचे स्क्रॉल कर कर आपको म्यूज़िक का मिलता है। यहाँ पे इक्वलाइज़र है, यहाँ पे लेट नाइट इक्वलाइज़र ऑन कीजिए। फिर आप उसी में देख सकते हैं कि आवाज़ बढ़ गई है। साउंड इतना ही आपको ज़्यादा आ रहा है। फिर से देखिए इसे। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं ये लेके आता हूँ आपके लिए ऐसे वीडियोस।